place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find. वेलकम बैक टू अनदर वीडियो फ्रेंड्स। मैं हूं आपका दोस्त शाकिर अली फ्रॉम अवैस कैटर्स। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि जी दिसंबर का महीना जो है वो शुरू हो चुका है और आज जी मैं रिव्यू करने जा रहा हूं होंडा 125 जो कि 2023 का मॉडल है। तो मैंने सोचा कि चलें आज जो है इसका रिव्यू करते हैं, आपको दिखाते हैं जी कि 2023 का जो मॉडल आया है उसके अंदर क्या क्या जो है एडिशन किया गया है होंडा की तरफ से। तो फ्रेंड्स, आप मेरे साथ रहिएगा। और तो फ्रेंड्स, ये है जी होंडा 125 2023 मॉडल। ये मैंने सोचा जी इसका आज जो है वो रिव्यू करते हैं, क्योंकि ये मैंने आज जो है इसे ड्राइव किया है, तकरीबन 25-30 किलोमीटर जो है इसे ड्राइव किया है। और मैंने सोचा चलें इसका रिव्यू करते हैं, इसमें क्या खामियां हैं क्या खूबियां हैं, सारी आपको जो है वो मैं आज बताता हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हैं जी कि ये जी 2023 का मॉडल है, एडिशन जो है 2023 का है। चेंजिंग कोई ख़ास नहीं की गई है, जो स्टिकरिंग है वही इसकी जो है वो चेंज की गई है। ये आप देख सकते हैं जी कि ये इसकी स्टिकरिंग वगैरह जो है वो चेंज की गई है, बाकी एज़ इट इज़ ही है तकरीबन। ये आप देख सकते हैं, क्योंकि मैंने पुराना मॉडल जो है वो भी चलाया है, तो उस हवाले से मैं आपको बता रहा हूँ। बकाया पिक वगैरह जो है इसकी ज़बरदस्त है जी। आप देख सकते हैं कि ये इसका इंजन है बड़ा ज़बरदस्त, और ये यूरो 2 ही मॉडल है। बकाया स्टिकरिंग वगैरह इसकी चेंज की गई है, इशारे वगैरह जो हैं वो उसी तरह से हैं। और ये आप देख सकते हैं जी, आपके सामने है जी, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जो है मॉडल तैयार किया गया है जी। तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं जी कि होंडा जो है इसे मैंने स्टार्ट कर दिया है। बड़ा ही साउंड प्रूफ है जी, बड़ा ज़बरदस्त स्मूथ जो है इसका साउंड है, ये आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं जी कि स्टार्ट खड़ा है, यूरो 2 टेक्नोलॉजी की इसमें यूज़ की गई है। फ़र्क ज़्यादा नहीं है, फ़र्क सिर्फ यही है कि 2023 मॉडल है उसकी स्टिकरिंग वगैरह चेंज की गई है। अब आते हैं जी इसकी प्राइस की तरफ। तो इसकी प्राइस है जी 1,85,900 रुपया आज का रेट है जी। आज 2 दिसंबर है, उसके हिसाब से जो है वो इसका आज का जो है रेट बता रहा हूँ। और तकरीबन 7-7,5 हज़ार रुपया इसका जो है वो कागज़ों वगैरह के ऊपर लग रहा है, यानी नंबर लगा के तकरीबन ही आपको 1,95,000 रुपये के अंदर कॉस्ट कर रहा है जी होंडा। ये आप इसका साउंड वगैरह जो है वो सुन सकते हैं जी, ज़बरदस्त है इसका साउंड है। और ये फ्रंट से हम देख सकते हैं नंबर वगैरह जो है वो अप्लाई कर दिया गया है, इंशाल्लाह ताला वो भी जल्दी लग जाएगा। बाकी ये सूरत हाल आपके सामने है जी सारी। ये जी इसकी लुक है। कलर इसमें ब्लैक अवेलेबल है और रेड अवेलेबल है। मुझे ज़रा रेड ज़्यादा पसंद है, तो इस वजह से मैंने रेड जो है वो लिया है। बकाया ये सारी सूरत हाल है जी होंडे की आपके सामने। नंबर वगैरह डाल के ये तकरीबन 1,95,000 रुपये के अंदर जो है वो पड़ रहा है। तो फ्रेंड्स, ये था जी होंडा का रिव्यू। होंडा जो है 2023 मॉडल मैंने आपको दिखाया है। जो लोग कह रहे थे जी कि
ये सही नहीं है या इसमें कोई खामियां हैं, तो वो बिल्कुल गलत कह रहे थे, क्योंकि अब मैंने इसे ख़ुद चला के जो है वो चेक किया है सारा, और ये बिल्कुल ऑनेस्ट जो है वो रिव्यू है, ताकि इसमें ये नहीं है कि मैंने होंडा परचेज़ किया तो मैं इसकी अच्छाइयाँ जो हैं वो बयान कर रहा हूँ। ये है कि प्राइस तो ज़्यादा हो गई है, वो सभी बाइक्स की जो प्राइस है वो अब बहुत ज़्यादा हो चुकी है, लेकिन ये है कि चलाने के हिसाब से काफ़ी स्मूथ है और ज़बरदस्त जो है इसका मतलब इंटीरियर वगैरह इन्होंने किया है। बकाया ये रिव्यू आपके सामने था, मर्ज़ी हर बंदे की अपनी है, जिसने जोन सा लेना है वो ख़ुद पसंद कर सकता है। मेरा मकसद था कि मैं आपको होंडा का जो है वो रिव्यू दूं, ताकि जो लोग लेना चाहते हैं होंडा वो इसे परचेज़ जो है वो करने में उन्हें आसानी हो सके। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसके साथ ही अपने भाई शाकिर अली फ्रॉम अवैस कैटर्स को दीजिए इजाज़त। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।